क्या आपकी खांसी भी कई दिनों से ठीक नहीं हो रही? क्या रात में ज़्यादा खांसी बढ़ जाती है? गले में बार-बार आपको खुजली और जलन महसूस होती है? तो इस वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखना। आज हम जानेंगे कि कुछ घरेलू उपाय जो कई लोगों में खांसी से राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं। साथ ही ये भी जानेंगे कि कब घरेलू नुस्खे पर भरोसा करें और कब आपको डॉक्टर से मिलना बहुत ही ज़रूरी होता है, यह भी जानेंगे। स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल निरोगी टुडे हैप्पी टुमारो में आपका। यहाँ हम आपको हेल्थ और घरेलू उपाय साझा करते हैं आपके साथ में। तो सबसे पहले एक सवाल है आपसे, आपको कैसी खांसी होती है? सूखी खांसी होती है या फिर आपको बलगम वाली खांसी होती है या फिर आपको दोनों खांसी होती है? आप नीचे कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। आप जानते हैं खांसी होती क्यों है? खांसी कोई बीमारी नहीं है, बल्कि हमारी बॉडी का एक सुरक्षा तरीका है। जब गले या सांस की नली में जलन हो, संक्रमण हो या फिर कोई बाहरी कण आता है तो बॉडी उसे बाहर निकालने की कोशिश करती है। अगर खांसी कई दिनों तक बनी रहे तो आप बार बार लौटे तो इसकी वजह जानना आपको जरूरी होती है। अब क्या है इसका उपाय जानते हैं। दिन भर आपको थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी पीने से गले को आराम मिले। आपको इसलिए गर्म गुनगुना हल्का हल्का पानी पीना है जिससे आपका गले का सूखापन कम हो। क्या आप ठंडा पानी पीते हैं या गुनगुना पानी? कमेंट में हमें आप जरूर बताएं। अगला है शहद। एक चम्मच शहद कुछ लोगों में गले की खराश और खांसी से राहत देने में मदद करता है। इस नुस्खे को तो हम खांसी होने पर खुद अपनाते हैं, तभी मैं आपको ये बता रही हूँ। इसलिए आपको खांसी हो तो आप शहद का इस्तेमाल ज़रूर करें। आप इस बात का ध्यान रखें कि 1 साल से कम उम्र के आप बच्चों को शहद बिल्कुल भी न दें। अदरक, अदरक का छोटा सा टुकड़ा या फिर अदरक की चाय, ये हम भी अपनाते हैं। जब हमें खांसी होती है तो हम अदरक की चाय पीते हैं, उससे भी गले में काफ़ी आराम होता है। तो आपको भी इसलिए बता रहे हैं, आप भी खांसी में अदरक की चाय पी सकते हैं। अगर आपको अदरक से फ़ायदा हुआ है तो आप कमेंट में हमें अदरक लिखकर बता सकते हैं। भाप लेना, अगर नाक बंद है या फिर आपको बलगम की वजह से परेशानी होती है तो आप भाप लेना भी फायदेमंद हो सकता है। तो आप पानी को उबालकर अपना कपड़े से सिर ढककर भाप ले सकते हैं। इससे भी आपका नाक खुलने में आपको आसानी होगी। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि पानी के बिल्कुल पास में आप अपना मुंह न रखें, थोड़ा उससे अगर पतीला यहाँ रखा हुआ तो भाप थोड़ा 1-2 फुट आप ऊपर से ही ले, क्योंकि ज़्यादा तेज गर्म पानी होगा तो उससे आपको मुंह की स्किन है जो जलने का भय रहता है। तो आप सावधानी पूर्वक भाप लें जिससे आपको आराम मिलेगा। भाप लेते समय आप इस बात का ध्यान जरूर रखें और साथ में बच्चा साथ में है तो उसको भी आप अपने से दूर रखें। अगला उपाय है आराम और पर्याप्त पानी। जब शरीर आराम करना चाहता है और पर्याप्त तरल पदार्थ मिलते हैं तो ठीक होने में काफ़ी मदद मिलती है। सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं? बहुत से लोग बिना सलाह के बार बार एंटीबायोटिक दवा लेना शुरू करते हैं, लेकिन खांसी में एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं होती। इसलिए खुद से दवा शुरू करने से बदले आप या तो आप घरेलू नुस्खे आप अपना सकते हैं। अगर इनसे भी आपको आराम न हो तो आप अपने डॉक्टर से मिलकर अपना इलाज करा सकते हैं, यही आपके लिए बेहतर होगा। तो डॉक्टर से कब मिलना चाहिए? अगर खांसी आपको 3 हफ्ते से ज़्यादा रहे
या फिर आपको तेज बुखार हो, सांस लेने में आपको तकलीफ हो रही हो, खून वाली आपको खांसी आने लगे या फिर आपके सीने में तेज दर्द होने लगे, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए। और ये जो घरेलू नुस्खे हैं इनका आपको यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि डॉक्टर के सलाह के बाद इन नुस्खों को आप अपनाएंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि सबकी बॉडी अलग अलग रिएक्शन करती है, तो इसलिए आप डॉक्टर से ज़रूर मिले। दोस्तों, हल्की खांसी में कुछ घरेलू उपाय कई लोगों के लिए मददगार हो सकते हैं, लेकिन अगर समस्या बढ़ सकती है तो लंबे समय तक बनी रहती है तो जांच कराना ही सबसे बेस्ट रहता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने परिवार के साथ, फैमिली में, फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और निरोगी टुडे हैप्पी टुमारो को आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। कमेंट में एक बात आप ज़रूर लिखिए कि आपको खांसी ज़्यादा कब होती है, सुबह, रात में या फिर खाना खाने के बाद। आपका जवाब अगली वीडियो का टॉपिक सिलेक्ट करने में हमारी मदद करेगा। याद रखिए, आज निरोगी रहे ताकि आपका आने वाला कल खुशहाल हो। निरोगी टुडे हैप्पी टुमारो में आपका हमेशा साथ रहे। चैनल अच्छा लगे तो हमें आप ढेर सारा सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक खुश रहें, स्वस्थ रहें।